सो अभी हम इसको करेंगे कनेक्ट, और एक एक जो गेम मोड है, बैकलाइट इफेक्ट है, सब आपको दिखाऊंगा इसी वीडियो में आज ही, ठीक है ना। और उसके बाद हम रिव्यू देंगे अच्छा सा, पूरा इसको समझ लेंगे पहले। सो कनेक्ट कर लेता हूँ पहले इसको। हो गया। जैसा हम कनेक्ट करते अपने आप ही लाइट जलना चालू हो जाती है, ये देखो। तो ऐसा ये कुछ इफ़ेक्ट हो रहा है, और हमारा लैपटॉप ऑन हो चुका है। मैं एक बार ये जो ट्यूबलाइट है ये बंद कर देता हूँ। सो दोस्तों, यहाँ पर मैंने ट्यूबलाइट बंद कर दी है, और खिड़की के पर्दा भी लगा दिया है। तो अब हम इसको अच्छे से टेस्ट करेंगे। ओके। सो हाँ, यहाँ पर कर देता हूँ और इसको ओके। सो अभी हम निकालेंगे ये और देखेंगे कौन से फंक्शन है इसमें, मतलब बैकलाइट इफेक्ट है। इसके पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं, मुझे आ गया है। ठीक है, करके दिखाता हूँ। सबसे पहले फंक्शन प्लस इंसर्ट की दबाने के बाद ये वाला है ना, देखो ये है कांस्टेंट वाला एक इफ़ेक्ट। में जितने भी इफ़ेक्ट होंगे इधर स्क्रीन पर आ रहे होंगे, कितना इफ़ेक्ट है, कितना मतलब कौन से नंबर का इफ़ेक्ट है, ये आपको इधर पता चल जाएगा। पहला इफ़ेक्ट, अब आप देखोगे ये क्या है, ये आपके कीबोर्ड में तो नहीं आ रहा, तो ये मैंने रिकॉर्डिंग की है, इसको ख़त्म कर देता हूँ। ओके। सो हाँ, अभी आप यहाँ से चालू करो। ये है फर्स्ट इफ़ेक्ट, ब्रीदिंग वाला। सेकंड इफ़ेक्ट कांस्टेंट। थर्ड इफ़ेक्ट है, ये कौन सा इफ़ेक्ट है, एक ये इफ़ेक्ट मतलब बंद आई थिंक। ये एक ब्रीदिंग वाला, दूसरा ये एक तीसरा, और चौथा। अच्छा, आपको नहीं दिख रहा होगा, लेकिन मैं जब की दबाता हूँ तो इसकी ब्राइटनेस थोड़ी सी बढ़ जाती है, तो आई थिंक ये इसका इफ़ेक्ट होगा। इधर वैसा तो कुछ स्पेसिफाई नहीं किया है, पर आई थिंक यही होगा। तो एक ये ब्रीदिंग वाला है ना, दूसरा हाँ यही है वो, की दबाने के बाद ब्राइटनेस थोड़ी बढ़ जाती है, ये दूसरा इफ़ेक्ट। तीसरा भी यही है, और चौथा बंद है। तो ऐसा है ये इसका इंसर्ट का। और उसके बाद हम देखते हैं दूसरा होम वाला। एक पहले खींचवा, पांचवा इफेक्ट, तो जो भी इफेक्ट है आपको इधर दिखाई दे रहे होंगे। ये इफेक्ट है एक ऐसा, जहाँ पर भी आप क्लिक करोगे वहाँ से ये हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट इफेक्ट, जो भी लाइन में आप क्लिक करोगे वो लाइन जलना स्टार्ट हो जाएगी वहाँ से। उसके बाद ये इफेक्ट, जो आप बटन दबाएंगे वो बटन ऑन हो जाएगा। ओके। उसके बाद इफेक्ट है ये वाला, जो आप बटन दबाए वहाँ से मतलब बंद होते होते जाएगा। ये हो गई इसके, हाँ हो गए। अब बारी है पेज अप की। सो ये कुछ ऐसा देखने को मिलता है। ओके। और ये इफ़ेक्ट है, ओ पे आके सब रुक जाते हैं। उसके बाद है ये इफ़ेक्ट, उसके बाद है ये इफ़ेक्ट, हो गया। अब डिलीट वाला एक ये इफ़ेक्ट, वेव फ्रॉम में ये दूसरा इफ़ेक्ट,
और इसकी जो स्पीड है वो कम कैसे कर सकते हैं, कम ज़्यादा, ये फंक्शन दबाना और इसके ये देखो कितना धीरे धीरे जा रहा है। और अभी मैं इसको स्पीड बढ़ा दूँ तो देखो कितना फास्ट जा रहा है अभी, है ना। तो इसे ये स्पीड कम ज़्यादा इसे कर सकते हो, और ब्राइटनेस कम ज़्यादा, ब्राइटनेस भी आपको दिखा देता हूँ, इसमें कम नहीं हो रही है लेकिन होती है उससे कम। ओके, एक ये इफ़ेक्ट और एक ये इफ़ेक्ट, तो इसके भी 4 हो गए। अब ये इफ़ेक्ट और एक ये, अब ये और एक ये, तो इसके भी 4 हो गए। सो अब मैं आपको दिखाऊंगा कि इसके जो इधर बताया था ना इसमें कि कस्टम बैकलाइट रिकॉर्डिंग कैसे कर सकते हैं, तो वो आपको बताता हूँ। उससे पहले हाँ, गेम मोड बता देता हूँ। फंक्शन+1 दबाने के बाद ये पहला गेम मोड, ऐसा कुछ। फंक्शन+2 दबाने के बाद ये एक गेम मोड, उसके बाद तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवा, सातवां और आठवां। इतने यहाँ पर गेम मोड में देखने को मिल जाते हैं। और अगर हम बात करें कि रिकॉर्डिंग, कस्टम रिकॉर्डिंग, तो उसके लिए फंक्शन+9 दबाने के बाद और फंक्शन+8 दबाने के बाद और एक बार दबाने के बाद यहाँ पर ये चालू बंद होता है। तो अब आपको जो भी आपको चाहिए कि मुझे ये की ऑन चाहिए, इस की का बैकलाइट ऑन चाहिए, आप उसका सिंपली क्लिक कर दो। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने किया, ये मुझे ऑन चाहिए, और इधर के ये नंबर मुझे ऑन चाहिए, और ये भी ऑन चाहिए नीचे वाले, और एक ये ऑन चाहिए, एक ये ऑन चाहिए, और एक स्पेस बार ऑन चाहिए। सो इतना मैंने सिलेक्ट कर लिए, एक एंटर भी कर लेता हूँ। तो अब सिलेक्ट कर लिए, अब मुझे दबाना है। अब ये इधर बंद हो गया जो चालू थे, और अब कितना भी दबो तो ये चालू हो गया। जो कस्टम की रिकॉर्डिंग है वो ऐसी होती है, जो आपको चाहिए वो आप इस पर, जिस भी बैकलाइट आपको चाहिए वो आप कॉन्स्टेंटली ऑन रख सकते हो, जो बन चाहिए वो बंद। तो ऐसा आप अपना कस्टम भी बना सकते हो। और इसे बंद करने के लिए कुछ नहीं, FN+एंड हो गया बंद। बंद नहीं, फिर से चालू हो गया अगर वही कोर करना है, पर नहीं करना है तो एंड हो गया बंद। नहीं हो गया, अच्छा। सो एंड करके जो भी आपको चाहिए आप अपना कर सकते हो। मुझे तो पर्सनली ये वाला अच्छा लगा, ये नहीं, हाँ ये वाला। तो ये ऐसे गेम मोड हो जाते हैं, गेम मोड और ये इफ़ेक्ट, बैकलाइट इफ़ेक्ट और कस्टम रिकॉर्डिंग मैंने आपको सब बता दिया। मल्टीमीडिया फंक्शन, सो ये भी है फंक्शन प्लस, ये बटन दबाने से आपका ये मल्टीमीडिया ऑन हो जाएगा। फॉर एग्ज़ाम्पल अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, पहले एक बार लैपटॉप खोल लेता हूँ। सो यहाँ पर खोल लिया। अब मैंने दबाया इधर फंक्शन प्लस कैलकुलेटर, और इधर कैलकुलेटर खुल गया, जैसे कि आप देख सकते हो। मैंने दबाया फंक्शन प्लस कंप्यूटर खुल गया। ओके, सो इधर ऐसा कर ये हो जाता है। सो ऐसा है ये। और अभी मैं आपको बताऊंगा कि इतना सब कुछ अच्छा होने के बाद इसकी आवाज़ भी एक बार सुना देता हूँ आपको। ये क्या हो गया, मैं तो सिर्फ सरका रहा था इसको, निकल गया ये। अच्छा हुआ टूटा नहीं, फोकस क्यों नहीं हो रहा है, हाँ, टूटा नहीं है।
सो गाइस अच्छे से संभालना पड़ता है इसको छोटे बच्चे की तरह। ये आप देख सकते हो लाइट इसमें फुल ऑन रखता हूँ एक बार। तो डबल इंजेक्ट की जो मैं बात कर रहा था, तो ये देखिए इसमें ये मटेरियल यूज़ किया गया है और एक ब्लैक वाला, जैसे कि आप इधर देख सकते हो। तो इसकी मदद से ये जो वाइट है इसकी मदद से अंदर की लाइट पास होती है और यहाँ से हमको देखने को मिलती है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो। लेकिन वही अगर ये प्रिंटेड है तो इसमें से लाइट पार नहीं होती, इसमें से पार होती है। तो इसके लिए ये डबल इंजेक्टेड स्विच है, इधर ऐसा लगा देंगे। इतनी आसानी से निकल क्यों रहा है? अब हो गया। सो ऐसा है कुछ। आवाज़, हाँ आवाज़ दिखाने की रहेगी थी आपको। इसकी सबसे अच्छी आवाज़ मुझे लगी एंटर की। आप देखिए एंटर की या किसकी थी? इसकी थी। इसकी भी अच्छी है। इसकी पता नहीं क्या हो गया इसको। ऐसी आवाज़ आ रही है एकदम इसकी। बाकी सब इसकी एकदम क्रिस्पी आवाज़ आ रही है। सो आवाज़ भी आपको मैंने सुना दी।